हेलो दोस्तों, आज हमारे पास आई है FZ वर्जन 2। इसका क्या है दोस्तों, पहले ना बंदे ने इसका इंजन का काम कराया था, लेकिन ये फिर ख़राब हो गई। तो भाई कभी भी काम कराओ ना तो ये चीज़ चेक किया करो। ये देखो क्रैंक में कितनी प्ले है भाई, बहुत ज़्यादा प्ले है। हम पिस्टन नया डाल देते हैं, लेकिन वो क्रैंक में प्ले की वजह से अनबैलेंस होके वो पिस्टन ढीला हो जाता है, फिर ख़राब हो जाता है। तो भाई जब भी मतलब इतनी प्ले हो ना तो इसका पूरा इंजन किया करो, क्रैंक वगैरह मैन बेयरिंग सब पूरा कंप्लीट इंजन किया करो। इतनी प्ले में नहीं चलेगी ये।